कोई नहीं जानता कब से खड़ा है ये बूढ़ा पीपल, किसी ने रोपा था या खुद ब खुद उग आया, जाने भी कैसे। जितने लोग हैं उन सबसे उम्र दराज है ये, इसे छोटी उम्र में देखने वाला अब कोई बचा ही नहीं। ये न जाने कितने सावनों और पतझड़ों से गुजरा है, सहेज रखी है एक एक याद इसने अपने जहन में, सहेज रखी है एक एक याद इसने अपने जहन में, वो पक्षियों का कलरव सावन में उसकी शाखों पे झूलते, युवक और युवतियों की चहचहाट, माओं की गोद में खेलते बच्चों की किलकारियां, और वो ताश खेलते बुजुर्गों के हंसी ठहाके, खाट पे लेटे दोस्तों की गप्पे। पीपल है, बूढ़ा पीपल है, याद कर रहा है अपने उस उम्र में जहां असहाय हो गया, औरतों का श्रृंगार कर गीत गाना और उसकी पूजा करना, उसके इर्द गिर्द बना चबूतरा कैसे भूल सकता है। राहगीरों का दो पल के लिए उसकी छांव में रुकना और मन ही मन पीपल का शुक्रिया अदा कर आगे निकल जाना, पीपल कैसे भूल सकता है सब बातें, इन सबको बरसों जिया है उसे, इन सबको बरसों जिया है उसे, उन्हीं के बीच तो मदमस्त होकर गुजारी है उसने अपनी जिंदगी। ये उम्र के साथ, ध्यान गौर कीजिएगा उस दो लाइनों पे, ये उम्र के साथ जितना ऊंचा हुआ उतना ही फैलता भी गया, ये उम्र के साथ जितना ऊंचा हुआ उतना ही फैलता भी गया, छांव भी तो देनी थी इसको, छांव भी तो देनी थी इसको, इतनी मजबूत जड़ों को दूर तक फैला रखा है इसने, तभी तो अड़िग खड़ा है, तभी तो अड़िग खड़ा है, और न जाने कितने लोगों की यादों को पनाह दी है इसने, सब याद है इसे अपने आसपास बसे लोगों के घरों दे और उनकी छांव में सबका बड़ा होना। तन्हा तो ये बहुत पहले ही हो गया था, तन्हा तो ये बहुत पहले ही हो गया था, अब कोई आता जो नहीं उसकी छांव में, पर आज उदास भी है, पर आज उदास भी है, तथा कथित आधुनिकता के नाम पर अब रोड़ा हो गया है वो सबकी प्रगति की राह का, गुपचुप तरीके से उसे उखाड़ने की तैयारी जो हो रही है यहाँ, गुपचुप तरीके से उसे उखाड़ने की तैयारी जो हो रही है यहाँ। हमारे आसपास न जाने कितने ही ऐसे पीपलों को हम रोज असमय काल के मुंह में ग्रास होते देखते हैं, पर बूढ़ा पीपल फिर भी सबको दुआएं ही दे रहा, क्योंकि आज भी उसके पास देने को बहुत कुछ है, वो अपनों के लिए ददीची बनने को सदैव तैयार है, वो अपनों के लिए ददीची बनने को सदैव तैयार है। बूढ़ा पीपल।